बाढ़ की तबाही, फ्लड डिजास्टर। एक कहानी एक छोटे से गांव के पास एक नदी बहती थी। लोग उसके किनारे खेती करते, मछली पकड़ते और अपनी रोजी रोटी चलाते थे। नदी उनकी जिंदगी थी, लेकिन एक दिन वही नदी उनके लिए मौत का पैगाम बन गई। बरसात का मौसम आया और रोज बारिश होने लगी। शुरू में सबने सोचा कि फसल के लिए यह अच्छी बात है, लेकिन धीरे धीरे बारिश तेज हो गई और नदी का पानी किनारे तोड़ने लगा। लोग डर गए, मगर उन्हें लगता था कि पानी रुक जाएगा। एक रात बहुत तेज बिजली चमकी, आसमान गरजा और नदी का पानी ऐसे उमड़ कर आया कि घर, खेत, जानवर सब बहने लगे। लोग चीखते, बच्चे रो रहे थे और लोग अपनी जान बचाने के लिए ऊंची जगह की तरफ भागने लगे। अगली सुबह जब बारिश रुकी तो गांव एक बंजर मैदान जैसा लग रहा था। घर मिट्टी में मिल गए, फसल तबाह हो गई और लोगों के पास रहने को कुछ भी नहीं था। लेकिन इस तबाही के बीच एक चीज जिंदा रही, लोगों की हिम्मत। गांव के सब लोग एक दूसरे का सहारा बने। जिसके पास रोटी थी उसने बांट दी, जिसके पास कपड़े थे उसने दूसरे को दे दिए। बच्चों को संभाला गया, बुजुर्गों को सुरक्षित जगह बिठाया गया। धीरे धीरे लोगों ने मिलकर नए घर बनाए और जिंदगी को फिर से शुरू किया। सबक: बाढ़ ने सब कुछ छीन लिया, लेकिन इंसान की उम्मीद और एकता सबसे बड़ी ताकत साबित हुई। तबाही के बाद भी अगर लोग मिलकर काम करें तो जिंदगी फिर से खिल उठती है।